हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का फॉर आपकी सक्सेस में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि हम लोग डेली रेलवे ग्रुप डी और असिस्टेंट लोको पायलट का जीके जीएस का प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है, तो आज वही सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर 18 करने वाले हैं। इससे पहले मैं 17 वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, तो वो भी आप इस वीडियो को देखने के बाद मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके सारे वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, और अभी हम लोग इसमें टोटल 20 क्वेश्चन करने वाले हैं, बट ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। ठीक है, और ये ऐसा नहीं है कि केवल रेलवे के लिए ही मतलब इंपॉर्टेंट होंगे, ये एसएससी के एग्ज़ाम में भी इसके आने की संभावना है। ठीक है, तो ये रेलवे के साथ साथ जो एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, जो भी सीजीएल का एग्ज़ाम देंगे, उनके लिए भी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अभी हम लोग इस वीडियो को देखते हैं और सारे क्वेश्चन को करते हैं। ठीक है, तो जैसा कि पहला क्वेश्चन ये है कि निम्न में से किस उत्तरकालीन मुगल सम्राट का उपनाम रंगीला था? किसी रंगीला के नाम से जाना जाता था? जहांदार शाह, मोहम्मद शाह, बहादुर शाह, फर्रुखसियर। तो फ्रेंड्स, जो उपनाम जिसका था यानी कि रंगीला जिसे बोला जाता था वो है मोहम्मद शाह को सो रंगीला बोला जाता था, क्योंकि यह मतलब अपना मैक्सिमम टाइम जो पशुओं की लड़ाई तथा वैश्याओं और मदिरा के बीच गुजारता था, इस वजह से इसे रंगीला बोला जाता था, रंगीला बादशाह। बात करें अगर यहाँ पे जहांदार शाह का, तो देखिए जहांदार शाह सो यह मुगल वंश का प्रथम अयोग्य शासक था, इस वजह से इसे लंपट मूर्ख भी बोला जाता है। यहाँ पे अगर बहादुर शाह का बात करें तो देखिए यहाँ पे बहादुर शाह ये प्रथम की बात की जा रही है। ठीक है, तो बहादुर शाह को है सो साहेब बेखबर भी बोला जाता था, क्योंकि यह बहुत ही आलसी तथा उदासीन व्यक्ति था। यह अपने राजकाज में ज़्यादा रुचि नहीं दिखाता था, यानी लापरवाह था, इस वजह से इसे साहेब बेखबर भी बोला जाता था। यहाँ पे अगर करें बात फर्रुखसियर की, तो फर्रुखसियर को है सो घृणित कायर कहा जाता था। ठीक है, और जैसे जो सबसे मतलब अंतिम मुगल बादशाह था उसका नाम था बहादुर शाह द्वितीय या तो फिर बहादुर शाह जफर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं कि पाकिस्तान का राष्ट्रीय फूल क्या है? चमेली, गुलाब, कमल, नरगिस। तो फ्रेंड्स, जो पाकिस्तान का राष्ट्रीय फूल है वो है चमेली, जिसे इंग्लिश में जैस्मिन बोला जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। भारत की प्रथम सवाक फिल्म आलम आरा के निर्देशक कौन थे? दादा साहब फाल्के, रिचर्ड एटनबरो, श्याम बेनेगल, अर्देशीर ईरानी। सवाक फिल्म का मतलब यहाँ पे है फ्रेंड्स की प्रथम बोलती हुई फिल्म का। ठीक है, तो देखिए प्रथम बोलती हुई फिल्म जो मूवी था वो था आलम आरा, तो इसका जो निर्देशक थे वो थे अर्देशीर ईरानी। ठीक है, यह मूवी जो बनी थी यह बनी थी 1931 में। ठीक है, और अगर यहाँ पे देखें दादा साहब फाल्के ने प्रथम जो मुख्य फिल्म थी जो मतलब कि जिसमें आवाज़ नहीं था उसका निर्माण किए थे, यानी कि राजा हरिश्चंद्र का। तो राजा हरिश्चंद्र का निर्माण हुआ था 1913 में, और यह ऐसा प्रथम मुख्य फिल्म थी जिसमें आवाज़ नहीं थी। और उसके कौन थे निर्देशक? तो दादा साहब फाल्के। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। रिचर्ड एटनबरो जो थे इन्होंने गांधी का निर्देशन किया था, और गांधी मूवी में जो मतलब कि जो हीरो का मतलब कि जो गांधी की भूमिका निभाए थे वो थे श्याम बेनेगल। तो ये इससे यानी कि ये चारों ऑप्शन काम के हैं, चारों ऑप्शन से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। ठीक है, चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है कि विश्व में हृदय प्रत्यारोपण का पहला ऑपरेशन किसने किया था? क्रिश्चियन बर्नार्ड ने, रॉबर्ट कोच ने, जॉन गिब्बन ने, डॉक्टर वेणुगोपाल ने। तो फर्स्ट जो मतलब हृदय प्रत्यारोपण का पहला ऑपरेशन किया गया था, तो वो जो करने वाले जो चिकित्सक थे उनका नाम डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड था। ठीक है, यह साउथ अफ्रीका के कार्डियक सर्जन थे। ठीक है, और इन्होंने सर्वप्रथम 3 दिसंबर 1967 को केपटाउन के एक हॉस्पिटल में हृदय प्रत्यारोपण किया था। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं हम लोग। क्रोना किस देश की करेंसी है? रूस की, स्वीडन की, स्विट्जरलैंड की, इटली की। तो फ्रेंड्स, रेलवे के एग्जाम में बहुत बार है सो करेंसी से भी संबंधित क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको करवा रहा हूँ धीरे धीरे। ठीक है, तो जो क्रोना जो करेंसी है वह है फ्रेंड्स स्वीडन की करेंसी है। ठीक है, और अगर स्वीडन की जो राजधानी कैपिटल है वो है स्टॉकहोम। रूस की जो करेंसी है तो ये है रूबल। ठीक है, और रूस की राजधानी मॉस्को है। यहाँ पे अगर देखें स्विट्जरलैंड, तो स्विट्जरलैंड का जो करेंसी है वो है फ्रैंक, और इसका राजधानी है बर्न। इटली का जो करेंसी है वो है लीरा, इसका राजधानी है रोम। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। भारत सरकार की सरकारी रिपोर्ट अथवा प्रकाशन को क्या कहा जाता है? ग्रीन बुक, येलो बुक, व्हाइट पेपर, ऑरेंज बुक। तो भारत सरकार द्वारा जो सरकारी रिपोर्ट तैयार किया जाता है या विशेष रिपोर्ट,
तो उसे बोला जाता है फ्रेंड्स वाइट पेपर बोला जाता है। ठीक है, इसमें मतलब किसी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट पर भारत सरकार के मतलब कि आधिकारिक सार्वजनिक बयान को मतलब श्वेत पत्र बोला जाता है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई जाती है। ठीक है, और इसमें मतलब कि उस विषय के बारे में पूरी जानकारी या ब्यौरा मतलब इसमें लिखा हुआ रहता है। बात करें अगर यहाँ पे ग्रीन बुक की, तो देखिए ग्रीन बुक जो है फ्रेंड्स यह इटली और ईरान की सरकारी रिपोर्ट है। ठीक है, इटली और ईरान की। यहाँ पे जो येलो बुक है यह फ्रांस की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन है। और अगर यहाँ देखें ऑरेंज बुक का, तो ऑरेंज जो बुक है यह है नीदरलैंड की मतलब नीदरलैंड सरकार की सरकारी रिपोर्ट का। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। AK-47 का आविष्कार किसने किया था? ये तो बहुत ही मतलब चर्चित ये है, सभी लोग जानते हैं AK-47 के बारे में। तो इसका आविष्कार किसने किया था? तो फ्रेंड्स जो इसके आविष्कारक थे वो थे, मैं बता देता हूँ कि उसके जो आविष्कारक थे वो थे मिखाइल क्लासिनकोव। ठीक है, तो अगर बात करें यहाँ पे AK-47 का मतलब अर्थ क्या है, तो A4 यानी कि A स्टैंड जो करता है A4 होता है ऑटोमेट। ठीक है, अगर मैं लिखूँ AVTO वो है यहाँ पे। ठीक है, MAT ऑटोमेट, ऑटोमेट और क्लासिनकोव जो इनका जो नाम है ऑटोमेट प्लस में क्लासिनकोव। तो देखिए +47 इसलिए है कि यह 1947 में इसका आविष्कार किया गया था, इस वजह से इसको 47 है लास्ट में। और ऑटोमेट यानी कि यह रूस के भाषा में ऑटोमेट बोला जाता है, बट ऑटोमेटिक। ठीक है, ऑटोमेटिक, और जो लास्ट में इनका नेम है क्लासिनोव, वही है K स्टैंड फॉर क्लासिनोव और A4 ऑटोमेट यानी ऑटोमेटिक, और 47 यानी 1947 में इसका आविष्कार किया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं कि तीसरी कसम फिल्म किसकी कहानी पर आधारित है? प्रेमचंद, शरत चंद्र, निर्मल वर्मा, फणीश्वर नाथ रेणु। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखें अगर तीसरी कसम एक मूवी है। ठीक है, तो इस मतलब कि यह फिल्म जो है यह फणीश्वर नाथ रेणु की एक पुस्तक है। ठीक है, बुक है, कहानी है, लिखा गया है इनके द्वारा, मारे गए गुलफाम। ठीक है, मारे गए गुलफाम, इसी मतलब की कहानी पर यह फिल्म आधारित है। फणीश्वर नाथ रेणु के मारे गए गुलफाम की मतलब की बुक के आधार पर तीसरी कसम मूवी बनाई गई थी। और इसमें मतलब कि जो, चलिए अभी हम लोग इसमें आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे। मैं कुछ और बताने वाला था बट नहीं है कुछ वैसा, जो इम्पोर्टेंट है वही मैं बता रहा हूँ। ठीक है, फेयर एंड लवली किस कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है? विप्रो के द्वारा, P&G के द्वारा, ITC के द्वारा, HUL के द्वारा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो फेयर एंड लवली हर एक कोई लगाना चाहता है, जो लोग मतलब कि सांवले हैं तो फेयर एंड लवली लगाते भी होंगे, लड़कियाँ खास करके तो लगाती ही हैं। वैसे तो आज तक मैं यूज नहीं किया हूँ। ठीक है, तो चलिए ये सब तो बेकार की बातें होगी। तो देखिए फेयर एंड लवली जो मतलब कि उत्पाद जो ये कंपनी करती है तो वो है HUL। ठीक है, यानी कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड। और यहाँ पे बात करें तो इंडिया में जो सर्वप्रथम ये मतलब कि इसका मतलब लॉन्च हुआ था, या तो इसे बोलें कि इंट्रोड्यूस किया गया था इस कंपनी के द्वारा फेयर एंड लवली का, तो ये किया गया था 1975 में। ठीक है, 1975 में। और बता दूं कि जो HUL यानी कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड है, यह मतलब कि इंडिया में साबुन, तेल, आइसक्रीम इत्यादि चीज़ों के साथ साथ सौंदर्य उत्पाद जैसे फेयर एंड लवली, लैक्मे, पॉन्ड्स, वैसलीन इत्यादि का उत्पादन करती है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, HUL कंपनी से फेयर एंड लवली का निर्माण करती है। क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं कि प्रकाश की चाल सर्वप्रथम किसने मापा था? न्यूटन ने, रोमर ने, गैलीलियो ने, आइंस्टीन ने। तो प्रकाश की चाल सर्वप्रथम जो मापे थे वो थे रोमर। ठीक है, रोमर के द्वारा फर्स्ट टाइम मतलब कि प्रकाश की चाल मापा गया था। अगर वीडियो पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि मैं भी बहुत मेहनत से आपके लिए ये सारे क्वेश्चन तैयार करता हूँ। इसमें 3 से 4 घंटे लग जाते हैं बनाने के लिए। आपको लाइक करने में मात्र 2 से 3 सेकेंड लगेगा। ठीक है, तो लाइक प्लीज़ कर देना। इससे कुछ पैसे नहीं मिलते हैं, बस मुझे मोटिवेशन मिलता है कि हाँ वीडियो पसंद आ रही है लोगों को। बात करें यहाँ पे पारसिक किसकी इकाई है? दूरी की, समय का, चुंबकीय बल का, प्रकाशीय तीव्रता का। तो फ्रेंड्स पारसिक जो है यह है दूरी का मतलब कि इकाई है। अगर बात करें एक पारसिक बराबर, तो एक पारसिक बराबर होता है 3.26 प्रकाश वर्ष। ठीक है, एक पारसिक बराबर होता है 3.26 प्रकाश वर्ष। अगर यहाँ पे देखें एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है, तो होता है
46 इंटू 10⁻12 ये किलोमीटर में होता है, ठीक है, इतना होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? तो फ्रेंड्स, मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने में जो टाइम लगता है वो लगता है 0.8 सेकेंड, ठीक है। अगर जैसे देखिए, अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, अगर आपको याद नहीं है तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि 1 मिनट में जो हृदय यानी मनुष्य के हृदय जो मतलब धड़कता है वो 72 बार धड़कता है, ठीक है, 1 मिनट में। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे 60 सेकेंड में, यानी कि 1 मिनट यानी कि 60 सेकेंड में जब 72 बार धड़कता है, तो अगर आप इसको डिवाइड कर दोगे तो आपका जो यहाँ पे उत्तर आएगा वो आ रहा है 0.833 आ जाएगा, ठीक है, 0.833। बट मेरा यहाँ पे ऑप्शन 0.8 है, तो नज़दीक जो है आप उसे आंसर क्लिक कर दोगे, ठीक है। ऐसे भी आपको सॉल्व कर देना है, यानी आंसर टिक करना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं कि वेदांत गल पक्षी अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, राजस्थान। तो वेदांत गल जो पक्षी अभयारण्य है यह स्थित है तमिलनाडु में। क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। शोर को किस में मापा जाता है? वाट में, रेम में, सेंटीग्रेड में, डेसिबल में। तो फ्रेंड्स, जो शोर को यानी कि जो आवाज़ की तीव्रता होती है, ध्वनि की तीव्रता होती है, उसे मापा जाता है डेसिबल में। ओके, क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। रक्त चूसने वाले जीव होते हैं अंकुशकृमि, केंचुआ, जोंक, इनमें से कोई नहीं। तो रक्त चूसने वाले जो जीव होते हैं उसे यानी कि लीचेज बोला जाता है, जोंक होते हैं सो रक्त चूसने वाले जीव होते हैं। पृथ्वी के घूर्णन से उत्पन्न होता है ज्वार, दिन रात, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण। तो पृथ्वी के घूर्णन से फ्रेंड्स जो होता है वह होता है दिन और रात। पृथ्वी के घूर्णन से ही दिन और रात होता है। अगर बात करें पृथ्वी के परिक्रमण से, तो पृथ्वी के परिक्रमण के कारण ही ऋतु परिवर्तन होता है। तो क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक जलन उत्पन्न करता है? गर्म हवा, वाष्प, उबला हुआ पानी, सूर्य की धूप। तो सर्वाधिक जो जलन उत्पन्न करता है, आप मतलब सर्वाधिक जल सकते हैं उसे, तो यह है वाष्प, ठीक है। वाष्प से क्यों? क्योंकि इसमें फ्रेंड्स गुप्त ऊष्मा होती है, इस वजह से इससे है सो सर्वाधिक जलन उत्पन्न होता है। क्वेश्चन नंबर 18। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है ऑक्सीजन परिवहन, जीवाणुओं को नष्ट करना, रक्ताल्पता को रोकना, लोहे का उपयोगिता। तो फ्रेंड्स जो मतलब कि ब्लड में हीमोग्लोबिन होता है, इसका तो जो मुख्य कारण है वह है ऑक्सीजन का परिवहन, ठीक है। यह सो ऑक्सीजन को मतलब कि क्या करता है, फेफड़ों से ऊतकों तक तथा फिर ऊतकों से कार्बन डाइऑक्साइड को फेफड़ों तक पहुंचाता है, ठीक है। और मैं बता दूं कि इसी के कारण है सो रक्त का रंग यानी कि हीमोग्लोबिन के कारण ही रक्त का रंग लाल होता है। तो ये भी आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 19। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन लड़ो या उड़ो हार्मोन कहलाता है? तो लड़ो या उड़ो हार्मोन जो बोला जाता है फ्रेंड्स, वो बोला जाता है एड्रेनलिन हार्मोन को, ठीक है। एड्रेनलिन हार्मोन को ऐसो लड़ो या उड़ो हार्मोन बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर 20 है फ्रेंड्स, और ये लास्ट क्वेश्चन है कि नई दिल्ली किस नदी के तट पर बसा है? यमुना, गंगा, सतलज, चंबल। तो नई दिल्ली जो है यह यमुना नदी के तट पर बसा हुआ है, ठीक है। और देखिए अभी ये टोटल 20 क्वेश्चन थे, आपको यहाँ पे सारे का उत्तर मिल जाएगा। इसका PDF लिंक आप है सो डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना फ्रेंड्स। आपके लिए इतना मैं मेहनत कर रहा हूँ तो आप भी तो कर सकते हो मुझे मोटिवेट करने के लिए, ताकि मैं और वीडियो अच्छा से अच्छा वीडियो बना सकूँ, ठीक है। और अगर वीडियो और मतलब कि लाइक भी करने के साथ साथ आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हो ताकि और भी लोग देख सकें, ठीक है। और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। आप कमेंट करके ये बता देना फ्रेंड्स कि आप आउट ऑफ 20 में कितना सही किए हो, ये चीज़ आप ज़रूर बताना, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।